दोस्तों ये यमन की वीडियो है जहां पर आप देख सकते हैं सैलाब की वजह से किस तरह का सीन नजर आ रहा है। 2-3 दिन पुरानी वीडियो है जहां पर कुछ बच्चे एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि पूरा शहर किस तरह पानी से घिरा हुआ नजर आ रहा है। इस सैलाबी रेले की वजह से कई घर गिर गए, जबकि इस सैलाब में कई गाड़ियां आप लोगों को पानी में तैरती हुई नजर आ रही होगी। सड़कों पर पानी का राज है। कुछ दिनों पहले इसी किस्म का सैलाब पाकिस्तान में आया था, जहां पर बहुत तबाही देखने को मिली। आप इस वक्त ये सूरत हाल यमन की देख सकते हैं। बेचारे इंसान कितने मजबूर हैं कुदरत के सामने। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस तरह के आफात और मुसीबत से बचाए।